प्लीज़ आप लोग पूरा वीडियो देख के जाइए। ये एक मिनी कार है। ये इलेक्ट्रिक की मदद से चलती है। आप लोग देख सकते हैं ना, कितना रियल लगता है, लेकिन इसका प्राइस इतना ज़्यादा नहीं है। ये बिल्कुल देखने में रियल लगता है। एक्चुअली ये टोयोटा का मिनी ट्रैक्टर है। ये देख सकते हो ना, मिट्टी खुदाई कर रहा है, जो ट्रैक्टर रियल में करता है। कितना अच्छी तरह से मिट्टी कूद रहा है, आप लोग देख लीजिए। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जाइए।